अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना ठीक ठाक होनी है। वेलकम बैक मेठा करो फीचर दोस्तों। अज की वीडियो मेरी बहुत ही अहम है सर्दी के मुतलक। अभी सुबह सुबह नमाज पढ़ी तो उठी हाँ तो पता लगा ही बाहर बदल लगता पे बहुत तेज़ सर्दियों के दिन ने। तो फिर नमाज पढ़ के सो गया। हूँ अं उठे हाँ तो मूँह हत्थ धोता है तो शॉप पर चले हाँ जॉब से। शॉप है साड़ी छोटी जी वो जॉब करने आप ही। तो हूँ अं चले शॉप से तो बाहर जाके विखाने तुहानू कहता मौसम है। चेक करो ज़रा दोस्तों। अं घरों बाहर निकल आए हैं नाल ही सानू प्लेयर बड़े बड़े पाकिस्तान के लभे कहना क्लियर गेंदे फड़े तो कहना आ खेलिए। खेलते नहीं बेटा, अभी सो जाओ जाके, सर्दी है जाके बिस्तरे में सो जाओ। दोस्तों अं बाहर आ चुके हैं। बाहर धुप लगी है, बदल बड़ा लथा है तो धुप लग गई है, मौसम साफ हो गया। नाल ही मैनू छोटा जहा क्यूट सा बच्चा मिले, कह रहा सब चाचू थोड़ा सा ना पानी में बॉटल भर दो। आओ भरने जाए दोस्तों। हूँ अं फड़िए बच्चे को बॉटल तो अं चले फिल्टर तो अं चले भरन पानी थोड़ा जा बच्चे लिए। क्यों कम करा के बच्चे भी खुश, अं भी खुश, स्वाब लभेगा। अच्छा और जी अं आ गए जो फिल्टर के अं भरन लगे हूँ टूटी। चेक करो बोतल भर दी गई है। जी मैं भी छोटे छोटे काम करना कि नून लीगी करते हैं ना थोड़ा जहा नाली बनवा के दें तस्वीर। मैं पानी भरना, मैं तस्वीर नहीं खिंचवाना, मैं बस तुम विखाने मैं बाहर के हालात की। लो जी अं बोतल भर भूर लई है। हूँ बच्चे अं दे लगे हाँ। बाय हाय करो। हेलो हेलो किया बच्चे ने। बाहर तो बहुत ही धुप लगी है, बहुत ही सही साफ सुथरा मौसम है। तो अं हूँ अपनी शॉप खोल लगे छोटी जी शॉप तो लै लगे हाँ एक अंडा। दोस्तों अं वीडियो बनाने अं बाहर निकले हाँ। देखो सुबह सुबह मेहनत नहीं पढ़े है तो देखो काम काज तो करना पैंदा ना। क्या भी भाई वाल देखो अं काम करन जा रहे हैं सुबह सुबह। दैन इन्हों के उस्ताद सलाम करो जी। अस्सलाम वालेकुम। तो ये करो अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों उन्होंने नाल गलबात हो चुकी है। हूँ चले अं अपनी शॉप तो शॉप का अं शटर चुक के ना एक अंडा चुक के घर लैके जाओगे। अंडे लैके फ्राई करा घर तो रोटी के नाल खाओगे, नाल तुहानू भी खावागे। अं खाना खुना खा लिया। हूँ अं शॉप तो आए हैं। शॉप के फ्रेंड आए हैं पिन्नी दे के गए हैं। सर्दियों चावलों की अलसी की पिन्नी बनती है। हूँ खा लगे नाल तुहानू खाने। दोस्तों यह अलसी की पिन्नी अदा जायका चेक करने। यह अलसी की पिन्नी है ना सड़ों की बनती, लेकिन मैं खाँदा नहीं, वो अपनी मुहब्बत के नाल मैनू दे गया। मैं कोई नहीं चेक कर लैने। हाँ जी मैं थोड़ी जी ली है तो चेक करा लगा। जायका बहुत ही कमाल है। अगू है चावलों की पिन्नी, गुड़ वाली चावलों की पिन्नी, और भी तुहानू विखाने। यह चावलों की पिन्नी अन्न भी चेक करने। यह उन्हें खाई दी है लेकिन बहुत ही घट, लेकिन अन्नी नहीं खाई दी है। अन्नी भी चेक करने। अद्धा भी जायका बेकमाल है भाई, कमाल है जायका। तुसी भी खानी है आइयो जो बिस्मिल्लाह। लेकिन जायका ना आहा कमाल है। किहड़े शहर तो मेरी वीडियो देखते पे हो कमेंट करके अपने शहर का नाम दसो। और अगला टॉपिक मैंने दसो कि टॉपिक मैं तुहाडे लई वीडियो बनावा। तो वीडियो पसंद आई है लाइक शेयर एंड सबसक्राइब कर दो। अल्लाह हाफिज़।